ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁରେ ରୋ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁର ରୋ ଅପ୍ସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ କୌଣସି ରୋକୁ ହାଇଡ୍ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ସ କରିପାରିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ଲୁଚାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା ଦେଖାଇ ପାରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ରୋର ସାଇଜ୍କୁ ବଢ଼ାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା କମାଇ ପାରିବ ମଧ୍ୟ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ପ୍ରିଣ୍ଟ ରେଞ୍ଜର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ପ୍ରିଣ୍ଟ ରେଞ୍ଜର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ପ୍ରିଣ୍ଟ ରେଞ୍ଜ ଲଗାଇ କେବଳ ସେହି ଡାଟାକୁ ପ୍ରିଣ୍ଟ ପାଇଁ ଦେଇପାରିବ ଯେଉଁ ଡାଟା ତୁମେ ଚାହୁଁଛ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁରେ କଲମ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁରେ କଲମ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର କଲମ୍କୁ ଲୁଚାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା ଦେଖାଇ ପାରିବ, କିମ୍ବା ଏହାର ସାଇଜ୍କୁ ବଢ଼ାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା କମାଇ ପାରିବ ମଧ୍ୟ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଅଟୋ ଫର୍ମାଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଅଟୋ ଫର୍ମାଟ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଟେବୁଲ କିମ୍ବା ସିଟ୍ରେ ଅଟୋ ଫର୍ମାଟ୍ରେ ପୂର୍ବରୁ ଥିବା ଷ୍ଟାଇଲ୍କୁ ଲଗାଇ ପାରିବ। ଅଟୋ ଫର୍ମାଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ଏହିସବୁ ଟେବୁଲ ଡିଜାଇନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ତୁମର ବ୍ୟବହାର ପାଇଁ ଆଗରୁ ରହିଥାଏ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ କଣ୍ଡିସନାଲ୍ ଫର୍ମାଟିଂର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? କଣ୍ଡିସନାଲ୍ ଫର୍ମାଟିଂର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଚାହୁଁଥିବା ଭଳି ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକରେ କଣ୍ଡିସନ୍ ଏବଂ ଫର୍ମାଟ୍ ଲଗାଇ ପାରିବ। ତୁମେ ଜାଣିଛ, ଆମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁରେ ସିଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁର ସିଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ର ନାମକୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ ଏବଂ ସିଟ୍କୁ ଲୁଚାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା ଦେଖାଇ ପାରିବ। ତୁମକୁ ମନେ ରଖିବାକୁ ହେବ କି ଇନସର୍ଟ ମେନୁର ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଯେପରି ସେଲ୍, ରୋ, କଲମ୍ କିମ୍ବା ସିଟ୍, ଏହିସବୁକୁ ତୁମେ ତୁମର ଟେବୁଲରେ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ଏହାର ଅର୍ଥ ତୁମେ ସେଲ୍, ରୋ, କଲମ୍ କିମ୍ବା ସିଟ୍କୁ ଆଣିପାରିବ ଏବଂ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁ ଅପ୍ସନ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ସେଲ୍, ରୋ, କଲମ୍ ଏବଂ ସିଟ୍କୁ ଲୁଚାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା ଦେଖାଇ ପାରିବ ଏବଂ ଏହାର ସାଇଜ୍କୁ ବଢ଼ାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା କମାଇ ପାରିବ। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସୁଇଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ କ୍ୟାଲ୍କ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବାର ନୂଆ ଉପାୟ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ତୁମର କିବୋର୍ଡ଼ରେ ୱିଣ୍ଡୋ ଏବଂ ଆର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ରନ୍ କମାଣ୍ଡର ବକ୍ସ ଆସିବ। ଏଇଠାରେ ତୁମେ ସ୍ପେସ୍ ନ ଦେଇ ଏଇଠାରେ ଟାଇପ୍ କର ଏସ୍, ତାପରେ ଲେଖ ସି ଏ ଏଲ୍ ସି, ଏସ୍ କ୍ୟାଲ୍କ ଲେଖ, ତାପରେ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍ ଦବାଅ କିମ୍ବା ଏଇଠାରେ ଥିବା ଓକେ ବଟନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ
ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଅଧିକ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଅଡ୍, ଇଜ୍ ଅଡ୍, ଇଭିନ୍, ଇଜ୍ ଇଭିନ୍, ଫ୍ୟାକ୍ଟ, ମୋଡ୍, ପାଇ, ପାୱାର, ରାଉଣ୍ଡ, ସ୍କୋୟାର ରୁଟ୍ କିମ୍ବା SQRT ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ଏ। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର କିମ୍ବା ତୁମର ପୁରୁଣା ସିଟ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ପ୍ରଥମେ ଓଡ୍ ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଓଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ସିଟ୍ରେ ଓଡ୍ ଫର୍ମୁଲା ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଭ୍ୟାଲୁକୁ ଚେକ୍ କରିପାରିବ କି ଏହା ଓଡ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଅଯୁଗ୍ମ ସଂଖ୍ୟା କି ନୁହେଁ। ଯଦି ସେହି ଭ୍ୟାଲୁଟି ଓଡ୍ ନୁହେଁ, ତେବେ ଏହି ଫର୍ମୁଲା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଓଡ୍ ଭ୍ୟାଲୁକୁ ଦେଖାଇବ। ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ସାହାଯ୍ୟରେ ଓଡ୍ ଏବଂ ଇଜ୍ ଓଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଓଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏଠାରେ F2 ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ସେଠାରେ ଫର୍ମୁଲା ଟାଇପ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଓଡ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 9 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି। ଏହାପରେ ଏଇଠାରେ ଗୋଟିଏ ଭ୍ୟାଲୁ ଦିଅ ଅର୍ଥାତ୍ ନମ୍ବର ଦିଅ, ଏଠାରେ E2କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 0 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ଏହାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ 281 ଆସିଯାଇଛି। ଯେହେତୁ 280 ଗୋଟିଏ ଓଡ୍ ନମ୍ବର ନୁହେଁ, ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏହି ଫର୍ମୁଲାଟି ବ୍ୟବହାର କରିବ ସେହି ସଂଖ୍ୟାରେ ଗୋଟିଏ ନମ୍ବର ଏଡ୍ ହୋଇ ମିଶାଇ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଓଡ୍ ନମ୍ବରଟି ସେଠାରେ ଆସିଯାଇଥାଏ। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ତୁମେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସେଲ୍ରେ ଏଠାରେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ ଏବଂ ଟାଇପ୍ କର ଅଡ୍ ଏବଂ ତାପରେ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 9 ବଟନ୍ ପ୍ରେସ୍ କରି ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର। ଏବେ ଏଇଠାରେ ଟାଇପ୍ କର 4, ଯେହେତୁ ଏହା ମଧ୍ୟ ଗୋଟିଏ ଇଭିନ୍ ନମ୍ବର। ଏବେ ବ୍ରେକେଟ୍ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍ ଦବାଅ। ଏବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ 4ରେ 1 ମିଶି ଏଠାରେ 5 ଆସିଯାଇଛି, ଯେହେତୁ 4ର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅଡ୍ ନମ୍ବର ହେଉଛି 5। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଏଠାରେ ତୁମେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଅଡ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର। ଏବେ ଏଠାରେ 1 ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ଯେହେତୁ 1 ଗୋଟିଏ ଅଡ୍ ନମ୍ବର, ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍ ଦବାଇବ ଏଠାରେ ସେହି ଅଡ୍ ନମ୍ବର ଆସିବ। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ଅଡ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଜ୍ ଅଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ଏଇଠାରେ ତୁମେ H1 ସେଲ୍ରେ ଏଠାରେ ଇଜ୍ ଅଡ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ H2 ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ଏଠାରେ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଇଜ୍ ଅଡ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 9 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଭ୍ୟାଲୁ ଏଠାରେ ସିଲେକ୍ଟ କର, ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ 281 ସିଲେକ୍ଟ କରାଯାଇଛି। ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 0 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି। ଏହାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଯେହେତୁ ଏହା ଗୋଟିଏ ଅଡ୍ ନମ୍ବର ଅଟେ, ତେଣୁ ଏଇଠାରେ ଏହା ଟ୍ରୁ ଆସିଲା। ସେହିପରି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସେଲ୍ରେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଟାଇପ୍ କର, ତାପରେ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ଇଜ୍ ଅଡ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର। ଏହାପରେ ଏଠାରେ ତୁମେ 5କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର। ଏହାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏବେ ମଧ୍ୟ ଟ୍ରୁ ଆସୁଛି, କାରଣ ଯେହେତୁ 5 ଗୋଟିଏ ଅଡ୍ ନମ୍ବର। ଏବେ ସେହିପରି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସେଲ୍ରେ ଫର୍ମୁଲା ଟାଇପ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ତାପରେ ଏଇଠାରେ ଗୋଟିଏ ଭ୍ୟାଲୁ ସିଲେକ୍ଟ କର 1କୁ। ଏହାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଯେହେତୁ 1 ଗୋଟିଏ ଅଡ୍ ନମ୍ବର, ତେଣୁ ଏହାର ରେଜଲ୍ଟ ଟ୍ରୁ ଆସିଲା। ଏବେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସେଲ୍ରେ ଫର୍ମୁଲା ଟାଇପ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି।
एवं एठारे 280 को सिलेक्ट करो या परे ब्रैकेट को क्लोज करो एबे गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे फॉल्स आसिला कारण 280 गोटे इवन नंबर तेनु एही फार्मूला सहाय्य रे जेउ गुड़ी को ऑड नंबर ता ट्रू द्वारा तुम्हें रिजल्ट पाई परिबो एवं जे गुड़ी को ऑड नंबर तहार रिजल्ट फॉल्स आसिबो एही परि भाबरे तुम्हें इज ऑड फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान इवन फॉर्मूला विषय रे सिखिबा इवन फॉर्मूला द्वारा तुम्हें कौनसी वैल्यू को चेक करि परिबो एवं एहा इवन अर्थात युग्म कि नुहे देखि परिबो जदि एहा इवन वैल्यू नुहे तेबे एही फॉर्मूला तुमको परवर्ती इवन वैल्यू देखाइबो आसो एही वीडियो सहाय्य रे इवन एवं इज इवन फॉर्मूला विषय रे अधिक सिखिबा एबे इवन फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई एठाए इवन टाइप करो G1 सेल रे एवं ता परे G2 सेल को सिलेक्ट करो एठाए फॉर्मूला पई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो ता परे एठे टाइप करो इवन EVEN टाइप करो एवं शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एहा परे एठारे गोटी नंबर को सिलेक्ट करो एबे एठारे 281 को सिलेक्ट करो एवं शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट क्लोज करो एहा परे गोटी थोर एंटर बटन प्रेस करो एठी तुम्हें देखि परिबो 282 आसिला कारण जेहेतु 281 गोटी ऑड नंबर अटे तेनु एथिरे गोटे नंबर मिसी करी परवर्ती इवन नंबर टी आसिला एबे परवर्ती सेल ले आउथरे फार्मूला टाइप करो समान दे इवन टाइप करो एवं शिफ्ट एवं 9 बटन प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एबे इठारे आ गोटे नंबर को सिलेक्ट करो जे भले 5 इठे टाइप कराई छी तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थोर एंटर बटन को प्रेस करो जेहेतु 5 मध्य गोटे इवन नंबर नुहे तेनु एथिरे एक मिसी करी परवर्ती इवन नंबर आसिला एबे परवर्ती सेल ले वीडियो देखाइते भली पुनर्बार फार्मूला को टाइप करो तापरे एहिरे 2 टाइप करो एवं ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सेठे 2 आसिला कारण जेहेतु 2 गोटे इवन नंबर तुम्हें एही भली व्यवहार करि परिबो एवं इवन फार्मूला द्वारा तुम्हें इवन नंबर गुड़ी को पाई परिबो जदि ता ऑड नंबर होई थाए सेथिरे एक मिसी करी परवर्ती इवन नंबर आसी थाए वर्तमान इज इवन फार्मूला रो व्यवहार करिबा एथिरे तुमे नंबर टी इवन की नुहे या ट्रू एवं फॉल्स माध्यम रे जानी परिबो एबे एठारे तुमे टाइप करो इज इवन टाइप करो J1 सेल रे एवं ता परे J2 सेल ले एठारे फार्मूला पई प्रथमे तुमे इक्वल टू चिन्ह दियो ता परे इज इवन टाइप करो एवं शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो ता परे एठारे गोटे वैल्यू सिलेक्ट करो जे भले एठारे 282 को सिलेक्ट करा दै छी ता परे ब्रैकेट को क्लोज करी गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ तुमे एटा देखि परिबो एठारे ट्रू आसु छी कारण 282 गोटे इवन नंबर एबे परवर्ती सेल ले पुनर्बार फार्मूला टाइप करो इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे इज इवन टाइप करो एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ करो एवं एठारे आ गुटे नंबर एंटर करो एठारे 6 को सिलेक्ट करो यहाँ परे ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा तुम्हें देखि परिबो ताहा मध्य ट्रू आसिला कारण यहाँ मध्य गोटे इवन नंबर 6 गोटे परवर्ती सेल ले इक्वल टू चिन्ह दियो इज इवन टाइप करो तापर ब्रैकेट आरंभ करो एवं एठारे तुमे आ गुटे वैल्यू सिलेक्ट करो 5 सिलेक्ट करो तापर एठारे ब्रैकेट को क्लोज करो या परे गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ एथिर तुमे देखि परिबो फॉल्स आसुची कारण 5 गोटे इवन नंबर नुहे तेनु एठारे फॉल्स आसिला एबे परवर्ती सेल ले पुनर्बार फॉर्मूला पई
इक्वल टू चिन्ह दियो एवं इज इवन टाइप कर तापर ब्रेकेट आरंभ कर एवं आउ गोटे वैल्यू सिलेक्ट कर जो भाई इधर वन सिलेक्ट करा जाई छी तापर ब्रेकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यह मध्यम फॉल्स आसिला कारण वन गोटे ओड नंबर यह गोटे इवन नंबर नुहे एही परि भावरे तुम्हें इज इवन फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो। वर्तमान तुम्हें फैक्ट फॉर्मूला विषय सिखिबो। फैक्ट फॉर्मूला साहाज्य रे तुम्हें जेकोनसी वैल्यू रो फैक्टोरियल पाई परिबो। एबे तुम्हें निश्चिंत भावुथिबो फैक्टोरियल कौन अटे। फैक्टोरियल हेउची नंबर गुड़िकर गुणफल। उदाहरण स्वरूप चार रो फैक्टोरियल हेउची चार गुणन तीन गुणन दुई गुणन एक। फैक्ट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय सिखिबा पाई एही वीडियो को देखो। वर्तमान फैक्ट फॉर्मूला अर्थात फैक्टोरियल फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पाई एठारे तुम्हें एच कॉलम रे एच वन सेल ले एठे टाइप कर एफ ए सी टी फैक्ट टाइप कर तापर इठारे एच टू सेल ले फैक्टोरियल बाहर करिया पाई इठारे तुम्हें फॉर्मूला टाइप करो इठारे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप करो एफ ए सी टी एवं तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एवं इठारे प्रथमे वन टाइप करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें इठारे देखी परिबो इठारे वन आसुची फैक्टोरियल हेउची नंबर रो गुणफल जो नंबर तुम्हें फैक्टोरियल बाहर करिया पई चाहुचो ता तळे थिबा नंबर गुड़ी करो गुणफल जेहेतु एक गोटिए नंबर तेणु वन इंटू वन आउची वन सेही परी परवर्ती सेल ले तुम्हें फॉर्मूला पई इक्वल टू चिन्ह दियो तापर फैक्ट टाइप कर तापर ब्रेकेट आरंभ कर टू टाइप कर एवं ब्रेकेट को क्लोज कर तापर गोटे थर एंटर बटन दबाओ इठे देखी पाइबो तुम्हें यह मध्य दुई आसला कारण दुई एवं एक ए दुटी को गुणिले यार गुणफल दुई आसिबो एठारे परवर्ती कॉलम रे एठारे फैक्टोरियल किपरि बाहरुची ता एठे देखा जाइछि एबे एठारे तुम्हें परवर्ती सेल ले पुनर्बार समान चिन्ह दियो एवं एठारे फैक्ट टाइप कर तापर ब्रेकेट आरंभ कर एबे एठारे तीन टाइप कर तापर ब्रेकेट क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एठे तुम्हें देखी पारिबो एठारे वैल्यू आसुची छ कारण छ हेउची तीन इंटू अर्थात गुणन दुई गुणन एक यहार गुणफल एठारे परवर्ती कॉलम रे याकु देखा जाइछि एबे तुम्हें देखी पारिबो तीन गुणन दुई गुणन एक को कले या छ आसुची तेणु तीन लो फैक्टोरियल हेउची छ। एबे परवर्ती सेल ले एठारे तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापरे इठारे टाइप कर फैक्ट एफ ए सी टी एवं एठारे तुम्हें टाइप कर चारि तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ देखि परिबो यार वैल्यू आसुचे 24 कारण 24 हेउची एठारे तुम्हें तार फैक्टोरियल देखि परिबो चारि गुणन तीन गुणन अर्थात तुम्हें स्टार दे परिबो शिफ्ट एवं एट बटन को प्रेस करी चारि गुणन तीन गुणन दुई गुणन एक यह तुम्हें गुणी चेक करी परिबो कि चार फैक्टोरियल 24 आसुची। एबे परवर्ती सेल ले इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एठे टाइप कर फैक्ट एवं ब्रैकेट आरंभ कर एवं इठारे पांच टाइप कर
तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर यापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यार भैल्यू 120 आसुची कारण यह हूँ 5 गुणन 4 गुणन 3 गुणन 2 एवं गुणन 1 रो वैल्यू यहाँ परे परवर्ती सेल ले इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे फैक टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो इधर 6 टाइप करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करी गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इधर तुम्हें देखि परिबो यार वैल्यू 720 आसिला कारण एहा होची 6 गुणन 5 गुणन 4 गुणन 3 गुणन 2 एवं गुणन 1 रो वैल्यू गुणफल गुटी पाइबा पई चाहिबो जदी एबे तुम्हें एही आई कॉलम रे थिबा वैल्यू गुड़ी को तुमे निज तरफ रु एहाको गुणन करिवो तो तुमे देखि परिवो तुमे एठारे फैक्टोरियल रो वैल्यू आसी जाउची एथि पई तुमे एठारे टाइप करि परिवो 2 इक्वल टू 2 गुणन 1 एवं तुमे तार वैल्यू पाई परिवो 2 बोली जाकी 2 रो फैक्टोरियल रे जेउ वैल्यू आसीथिला ताई ठार पाई परिवो एबे तुम्हें जदि हा को गुणिबो इक्वल टू चिन्ह देबो एवं 3 गुणन 2 तापरे गुणन 1 दबो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एठर तुम्हें देखि परिबो यार वैल्यू 6 आसुची यार अर्थ 3 रो फैक्टोरियल सह समान अटे सेई परि परवर्ती सेल ले समान चिन्ह दियो एवं एठारे 4 गुणन 3 गुणन 2 एवं तापरे गुणन 1 दियो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें देखि परिबो यह 4 रो फैक्टोरियल सह समान अटे सही परि परवर्ती सेल ले तुम्हें ए संख्या उठ को गुणी तुम्हें चेक करि परिबो यह फैक्टोरियल रो वैल्यू सह समान अटे एही परि भाबरे तुम्हें फैक्टोरियल को व्यवहार करि परिबो एवं फैक्ट फार्मूला को व्यवहार करि तुम्हें कोनसी नंबर ऑफ फैक्टोरियल बाहर करि परिबो जेउ भली वीडियो रे तुमको देखा जाय छी। ता परे आमे मोड फार्मूला विषय रे सिखिबा मोड फार्मूला रो व्यवहार करि तुम्हें एहा जानि परिबो कि दिया जाइथिबा गोटिए नंबर आउ गोटिए अलगा नंबर द्वारा संपूर्ण भाबरे भाग होई परिबो कि नाही एही वीडियो को देखो एवं एही विषय रे अधिक सिखो। वर्तमान आमे मोड फार्मूला रो व्यवहार करिबा मोड फार्मूला रे तुमे गोटिए संख्या को आउ गोटे अलग संख्या द्वारा भाग करिया पई होई थाए एवं जदि एहा संपूर्ण भाबरे भाग होई जिवो तेबे एहार भागशेष 0 रही थाए एवं मोड फार्मूला व्यवहार कले जदि एहा संपूर्ण भाबरे भाग होई जाय थाए तेबे एहार वैल्यू 0 आसी थाए अन्यथा जहा भागशेष रही थाए ताहा एठारे देखाई थाए। एबे एठारे तुम्हें टाइप करो एम ओ डी इ कॉलम रे कारण आमे मोड फार्मूला रो व्यवहार करिबा एहा परे एठारे तुमे समान चिन्ह दियो परवर्ती सेल रे तापरे टाइप करो एम ओ डी एवं शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो। एबे एठारे गोटे संख्या टाइप करो जहाँ को तुमे भाग करिबा पई चाहुछो
जो पर 8 टाइप करा जाई छी एवं 8 परे एठारे सेमी कॉलन दियो एवं ता परे जहा द्वारा भाग करिया पई चाहू छ ता को टाइप करो जो मोले वीडियो रे वर्तमान एठे टाइप करा जाई छी 4 एबे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ जेहेतु 8 4 द्वारा संपूर्ण भाबरे भाग हो जाय थाय तेनु एठारे उत्तर 0 आसिला एबे परवर्ती सेल ले आउथे समान चिन्ह दियो तापरे एम ओ डी टाइप करो एवं तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो यहाँ पर इठारे टाइप करो गोटे नंबर इठे टाइप करो वीडियो रे देखा जाइथियो भली 9 टाइप करो तापरे सेमी कॉलन दियो एवं तापरे जहाँ द्वारा भाग करिया पई चाहू छ ताकु टाइप करो ए जे भली वीडियो रे वर्तमान 4 टाइप करा दै छी तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन दबाओ जेहेतु 9 4 द्वारा संपूर्ण भाग होइ न थाय एथिरे भाग शेष 1 आसी थाय तेनु एठारे उत्तर 1 आसिला एबे परवर्ती सेल ले समान चिन्ह दियो तापरे सेठे टाइप करो एम ओ डी एवं तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एबे एठारे आउ गुटिए संख्या लेखो जे भली वीडियो रे वर्तमान एठे टाइप कर दै छी 20 तापरे सेमी कॉलन दियो एवं जहा द्वारा भाग करिया पई चाहू छ कोटे नंबर टाइप करो एठारे जेंति 7 टाइप करा दै छी एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी एवं गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ तुम्हारे देखि परिबो एठारे 6 आसिला कारण एहार भाग शेष 6 होई थाए एही परि भाबरे तुम्हें मोड फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो तुम्हें कहि परिबो पाई रो वैल्यू कोन अटे पाई रो वैल्यू फिक्स्ड अर्थात स्थिर अटे एहा हेउची 22/7 किंबा 3.14 आसो एही वीडियो सहाय्य रे देखिबा आमे पाई फॉर्मूला रो व्यवहार किपरि करिबा वर्तमान आमे आमर कैल्क शीट रे अर्थात स्प्रेडशीट शीट रे पाई रो वैल्यू बाहर करिबा एथि पई तुमे इठारे प्रथमे टाइप करो पाई पी आई टाइप करो तापरे इठारे सेल को सिलेक्ट करो एबे इठारे फॉर्मूला टाइप करो इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापरे पी आई टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एवं शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो या मध्ये किसी भी टाइप करिबो आवश्यक न थाय या परे गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें देखि परिबो एठारे पाई रो वैल्यू आसी जाय छी जदि तुम्हें एहा मध्य रे ब्रैकेट मध्य रे कोनसी नंबर टाइप करो तेबे कोन होई थाय एबे देखिबा तेबे एथि पई एठारे तुम्हें समान चिन्ह दियो तापरे पी आई टाइप करो एवं ब्रैकेट आरंभ करो 2 टाइप करो एवं ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें एठारे देखि परिबो एठारे एहा एरर आसुची कारण पाई रो वैल्यू फिक्स रही थाय एवं एहा मध्ये कोनसी नंबर सिलेक्ट करबा पई किबा एंटर करबा पई होइ न थाय एहि परि भाबरे तुम्हें पाई रो फॉर्मूला व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान पावर फॉर्मूला विषय रे सिखिबा पावर फॉर्मूला रो व्यवहार करी तुम्हें दिया जाइथिबा कोनसी नंबर रो पावर को बाहर करि परिबो तेबे जदि तुमको 2 रो पावर 2 रे गोटिए वैल्यू दिया जाइछि एहार अर्थ पावर वैल्यू पाइबा पई तुमको 2 को 2 रे
गुणन करिवा को हेबो। आसो एही वीडियो को देखिवा एवं आमे पावर वैल्यू रो व्यवहार किपरी करिवा ताहा सिखिबा। वर्तमान पावर फॉर्मूला रो व्यवहार करिवा पई एठारे तुम्हें प्रथमे टाइप करो पावर POWER टाइप करो तापरे ता परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो फॉर्मूला टाइप करिवा पई एवं एथि पई एठारे तुम्हें प्रथमे टाइप करो समान चिन्ह दियो अर्थात इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप करो POWER पावर टाइप करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहाँ पर शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो। एबे इठारे बेस नंबर अर्थात जो नंबर देवा पई चाहूचो पावर वैल्यू रे तला नंबर अर्थात बेस नंबर या को कहा जाए इठारे गोटे नंबर टाइप करो जो भली रे 2 टाइप कराई छी तापरे सेमी कोलन दियो एवं तापरे पावर दियो अर्थात केते थर सही नंबर को ता सहित गुणन करिया पई चाहूचो। यहाँ परे ब्रैकेट क्लोज करो एवं कोटे थर एंटर बटन को दबाओ। या द्वारा तुम्हें एटा देखि परिबो एठारे उत्तर आसुचि 4 एवं तुम्हें या को मल्टीप्लाई फार्मूला व्यवहार करि मध्ये चेक करि परिबो। जदि रे चेक करिबो तो समान चिन्ह दियो तबे एवं 2 गुणन 2 टाइप करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ अर्थात 2 बेस बेस नंबर एवं 2 होची पावर 2 को 2 रे गुणन करले 4 आसी थाए। एबे आउथरे या को अभ्यास करिया पई आउथरे ठारे समान चिन्ह दियो एवं पावर टाइप करो तापरे ब्रैकेट आरंभ करो। एबे ठारे बेस नंबर 4 दियो तापरे सेमी कोलन दियो एवं तापरे इठारे पावर दियो इठारे 3 अर्थात 3 थर 4 को गुणन करिया पे हेबो। तापरे ब्रैकेट क्लोज करो शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें इठारे देखि परिबो इठारे उत्तर 64 आसिला अर्थात तुम्हें आकु मते चेक करि परिबो मल्टीप्लाई फार्मूला सह समान चिन्ह दियो तापरे 4 गुणन 4 एवं आउ थरे गुणन 4 तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। जेतु 4 बेस थिला एवं 3 पावर थिला सेति पई 4 को 3 थर गुणन करा गला एवं उत्तर समान आसुची। एबे पुनर्बार तुम्हें आउ थरे एटारे समान चिन्ह दियो एवं टाइप कर पावर POWER टाइप कर तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एवं एठारे टाइप करो बेस नंबर हिसाब रे 5 तापर सेमी कोलन दियो एवं तापर पावर टाइप करो एठारे 5 अर्थात 5 को 5 थर गुणन करिया पे हेबो। तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठे तुम्हें देखि परिबो एठारे पावर वैल्यू आसी जाई छी इठारे 3125 यह को चेक करिबा पई तुम्हें इठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे 5 × 5 × 5 इठारे गुणन 5 इठारे तुम्हें 5 थर गुणन करिवो तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। इठारे उत्तर मध्ये तुम्हें देखि परिबो समान आछी। सही परी परवर्ती सेल ले आउ थरे समान चिन्ह दियो तापरे पावर टाइप करो एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ करो। एबे इठारे गोटे बेस नंबर दियो जो भली वीडियो रे इठे टाइप कर दै छी इठारे 2 तापरे कॉमा दियो तापरे सेमी कोलन दियो एवं इठारे पावर दियो 6 तापरे ब्रैकेट क्लोज करो एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। यहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एठारे उत्तर आसी वाला पावर वैल्यू 64 तुम्हें आकु चेक करि परिबो एठारे समान चिन्ह दियो एवं 2 को
छह थर गुणन कर दुई गुणन दुई गुणन दुई गुणन दुई गुणन दुई एवं तापरे गुणन दुई छह थर या गुणन कर एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर तुम्हें देखिपर यार भैल्यू मध्य समान आसपरि भाव तुम्हें पावर फॉर्मूला को व्यवहार करी आस एबे राउंड फॉर्मूला विषय सिखिबा डेसिमल अर्थात दशमिक रो पर वैल्यू को स्थाई करिबा पाई तुमको राउंड फॉर्मूला सहाय्य करिथाय जेमिति कि जदि दशमिक रो पर संख्या जदि पांच रु बेसी रही थाए तेबे तहार पूर्व नंबर रे एक नंबर एड हो जाय थाए अर्थात मिसी जाय थाए एही वीडियो को देखो एवं राउंड फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सीख वर्तमान आमे राउंड फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई प्रथमे एठार तुम्हें टाइप करो नंबर जो भाई यठार वीडियो रे टाइप करा जाई छी एवं तापरे परवर्ती सेल रे तुम्हें किसी दशमिक आकार रे संख्या टाइप करो डेसिमल रे जो भाई वीडियो रे इठारे वर्तमान टाइप करा जाई छी से भाई परवर्ती सेल रे आ गोटे नंबर टाइप कर एवं ता परवर्ती सेल रे आ गोटे नंबर टाइप कर एवं सही परी ता परवर्ती सेल रे आ गोटे नंबर टाइप कर वर्तमान आमे फॉर्मूला व्यवहार करिबा राउंड फॉर्मूला तेणु इठारे राउंड टाइप कर एवं ता परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर इठारे फॉर्मूला को व्यवहार करिबा पई प्रथमे इठारे समान चिन्ह दियो तापरे टाइप कर राउंड आर ओ यू एन डी टाइप कर एवं तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर एवं एठारे जो नंबर तुम्हें राउंड बाहर करने चाहूँ ताको सिलेक्ट कर एवं तापरे सेमी कॉलन दियो एवं तुम्हें दशमिक परे जेतोटी संख्या चाहूँ ताको एंटर कर जदि तुम्हें दशमिक परे दुईटी संख्या चाहूँ तेबे एठारे दुई टाइप कर एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ राउंड फॉर्मूला रे तुम्हें दशमिक परे थिबा नंबर गुड़िक जदि पांच रु अधिक रहुचि तेबे ता पूर्व नंबर रे एक मिसी जाय थाए एहा आमे देखिबा एथिपई परवर्ती सेल रे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे राउंड टाइप कर एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एबे इठारे एही नंबर को सिलेक्ट कर एवं तापरे सेमी कॉलन दियो एवं दशमिक परे जेतोटी नंबर तुम्हें चाहूचो तापाई इठारे एबे तीन टाइप कर तापरे ब्रैकेट क्लोज कर अर्थात आम दशमिक परे तीनोटी नंबर चाहूचु तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें देखी पारिबो इठारे जेहेतु शेष नंबर टी नौ थिला पांच रु अधिक तेणु दशमिक परे छ सात परे पांच रे एक मिसीगला एवं छ सात छ होइगला एबे परवर्ती सेल रे तुम्हें आउ थरे इठारे फॉर्मूला पई समान चिन्ह दियो तापरे इठारे टाइप कर राउंड एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एवं इठारे नंबर को सिलेक्ट कर शून्य दशमिक आठ सात छ को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कॉलन दियो एवं जेहेतु आम इठारे गोटे नंबर चाहूचु दशमिक परे तो इठारे वन टाइप कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एबे गोटे थर एंटर बटन दबाओ तुम्हें देखिपारिबो एठारे आठ परवर्ती संख्या सात जेहेतु पांच ठारु अधिक तेणु आठ एक मिसीगला एवं नौ आसीगला सेहीपरि परवर्ती सेल रे तुम्हें समान चिन्ह दियो तापरे राउंड टाइप कर तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एवं एठारे एही नंबर को टाइप कर तापरे सेमी कॉलन दियो एबे एठारे वन टाइप कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एबे तुम्हें देखिपारिबो एठारे
दशमी पर द्वितीय संख्या टी पांच थिबारु सेथिरु एक मिसी गला चार सहित एवं पांच दशमी पांच हो गला। एहिपरि भाबरे तुम्हें राउंड फर्मूलार व्यवहार करिपरिबो। तापरे स्क्वायर रूट फर्मूलार व्यवहार विषय शिखिबा। स्क्वायर रूट द्वारा तुम्हें दि जाइथिबा कोनसी नंबर रो स्क्वायर रूट वैल्यू को पाई परिबो। एही वीडियो साहाज्य रे स्क्वायर रूट फर्मूलार व्यवहार किपरि करा जाय देखिबा। वर्तमान स्क्वायर रूट फर्मूलार व्यवहार करिबा पाई तुम्हें एही ठारे वर्तमान टाइप कर स्क्वायर रूट टाइप कर जो भाई वीडियो रे टाइप कराई स्क्वायर रूट तो परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो। एठारे फॉर्मूला पाई तुम्हें केवल एस क्यू आर टी टाइप कहो एथिपाई प्रथम इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एस क्यू आर टी टाइप करो तापरे ब्रैकेट आरंभ करो। एठारे तुम्हें गोटे नंबर दियो जहार स्क्वायर रूट तुम्हें बाहर करिया पई चाहुछो। एबे एठारे टाइप करो 25 तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो। एठार तुम्हें देखिपर वैल्यू आसला 5 कारण 25 रो स्क्वायर रूट हूँ 5 अर्थात 5 को 5 रे गुणिले तार उत्तर 25 आसीबो। एबे परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो एवं सेठारे इक्वल टू चिन्ह दियो एवं एस क्यू आर टी टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एवं एठारे तुम्हें आउ गोटे नंबर टाइप करो जाकि 49 टाइप करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठारे वैल्यू 7 आसीबो कारण 7 को 7 रे गुणिले 49 हुए एवं 49 रो स्क्वायर रूट होची 7। एबे परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो इक्वल टू चिन्ह तापरे एस क्यू आर टी टाइप करो तापरे ब्रैकेट आरंभ करो एवं एठे टाइप करो 100 एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। या द्वारा तुम्हें देखिपरिबो सेठारे वैल्यू आसुची 10 कारण 100 रो स्क्वायर रूट होची 10 एवं 10 को 10 रे गुणिले 100 आस्थाय। एबे परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो एवं सेठारे समान चिन्ह दियो तापरे एस क्यू आर टी टाइप करो तापरे ब्रैकेट आरंभ करो 200 टाइप करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। ये तुम्हें देखिपरिबो एठारे वैल्यू आसुची 14.14213562 कारण 200 रो स्क्वायर रूट होची या एवं या को ता सहित पुनर्बार गुणिले या 200 हेबो। एही परि भाबरे तुम्हें स्क्वायर रूट फॉर्मूला को आस वर्तमान एवरेज एवं एवरेज ए फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। एवरेज फॉर्मूला रो व्यवहार द्वारा तुम्हें बहुत नंबर रो एवरेज बाहर करि परिबो। तुम्हें जानिछो कि आमे एवरेज किपरि बाहर करू जेतेबेले तुमको नंबर गुड़ी करो एवरेज बाहर करिबा को हेबो सेतेबेले प्रथमे तुमको समस्त नंबर गुड़ी को मिसाइबा को हेबो एवं ताहाकु मध्य गणिबो सेठारे केतोटी नंबर अछि तापरे एवरेज पाइबा पई तुम्हें गणिथिबा सही नंबर द्वारा टोटल नंबर अर्थात मिश्रण फल को भाग करदेव किंबा हरण करदेव। यही वीडियो को देख एवं एवरेज फॉर्मूला रो व्यवहार विषय अधिक शिख। वर्तमान एवरेज फॉर्मूला रो व्यवहार करने तुम्हें यठारे दि जाइथिबा तुम डाटा रु एवरेज बाहर कर पार विभिन्न मार्क गुड़े दि जाए इंग्लिश हिंदी एवं मैथ रो मार्क रु एबे एथिपाई इठारे एफ कॉलम रे एवरेज टाइप करो एफ वन सेल ले तापरे एफ टू सेल को सिलेक्ट करो एवं एवरेज फॉर्मूला पाई इठारे तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप करो एवरेज एवं तापरे इठारे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी
ब्रेकेट आरंभ करो एवं जो नंबर गुड़ी करो एवरेज बाहर करने चाहछ ताक सिलेक्ट करो जोपरी वर्तमान ए रो मार्क गुड़ी करो एवरेज बाहर करवा एथिपाई तीनोटी मार्क को तुम्हें सिलेक्ट करो एवं ब्रेकेट को क्लोज करो शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो या द्वारा तुम्हें इठारे एवरेज पाइपर तुम्हें अन्य माध्यम यार एवरेज पाइपर नॉर्मल माध्यम जहाँकि टोटल मार्क रु तुम्हें सब्जेक्ट रो केतोटी सब्जेक्ट अच्छी ताकू हरण करी पाई परिबो एथिपाई एठारे तुम्हें जी कॉलम रे एठारे तुम्हें टाइप करो इक्वल टू एवं टोटल मार्क जहाँकि 280 तापरे हरण चिन्ह अर्थात स्लैश दियो तापरे जेहेतु तीनोटी सब्जेक्ट रही तेणु एठारे तीन टाइप करो एबे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो तुम्हें देखि परिबो ए दुईटी समान अटे एबे अन्य सेल गुड़ी करे एवरेज पाया पाई तुम्हें इठारे एफ टू सेल को सिलेक्ट करो एवं ए ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारे कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण जहाद्वारा अन्य सेल गुड़ी करो एवरेज तुम्हें पाई परिबो एही परि भावरे तुम्हें एवरेज फॉर्मूला को व्यवहार करिबो आसो वर्तमान एवरेज ए फॉर्मूला विषय रे सिखिबा तुम्हें एवरेज ए फॉर्मूला रो व्यवहार करी जेकोनसी टेक्स्ट एवं नंबर उभय रो एवरेज बाहर करी परिबो एही वीडियो को देखी एवरेज ए फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखो वर्तमान एवरेज ए फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एठारे तुम्हें जी कॉलम रे एठे टाइप करो एवरेज ए एवरेज रे आमे केवल नंबर गुड़ी करो एवरेज बाहर करी थाउ जो समय रे कि एवरेज ए रे आमे उभय नंबर एवं टेक्स्ट रो एवरेज बाहर करी थाउ एवं टेक्स्ट गुड़ी को एक वैल्यू हिसाब रे काउंट होई थाए एबे एठारे फॉर्मूला पई इक्वल टू चिन्ह दियो एवं तापरे एठारे टाइप करो एवरेज एवं तापरे ए टाइप करो एवं ब्रैकेट आरंभ करो तुम इठार देखि परिबो इठार आसुची वैल्यू 1 वैल्यू 2 जदि तुम्हें इठारे केवल एवरेज टाइप करिबो या को हटाई केवल एवरेज टाइप करिबो एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ करिबो तेबे इठारे केवल नंबर आसिबो नंबर 1 नंबर 2 एबे इठार तुम्हें एवरेज ए टाइप करो कारण आमे वर्तमान एवरेज ए रो वैल्यू बाहर करिया पई जाउछु जहाँकि उभय टेक्स्ट एवं नंबर रो तेणु एठारे एवरेज ए टाइप करो एवं ब्रैकेट आरंभ करो तापरे एठारे वैल्यू सिलेक्ट करो एठारे आमे ए रो वैल्यू सिलेक्ट करिबा ए तापरे मार्क गुड़ी करे सिलेक्ट करिबा एथिपई प्रथमे ए को सिलेक्ट करो अर्थात ए टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कलन दियो तापरे आउ गोटे वैल्यू पई एठारे तुम्हें इंग्लिश रो मार्क को सिलेक्ट करो बी टू सेल को तापरे सेमी कलन दियो तापरे सी टू सेल को सिलेक्ट करो एवं तापरे सेमी कलन दियो सही परी तापरे डी टू सेल को सिलेक्ट करो एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एबे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें इठारे एवरेज पाई परिबो जो समय कि ए टेक्स्ट गोटे नंबर हिसाब रे गणा जाइछि एबे एटी चारोटी सेल रो वैल्यू बाहर कराइछि तेणु चार द्वारा हरण कराइछि एबे सही परि परवर्ती सेल रे तुम्हें इक्वल टू टाइप करो एवं एठारे टाइप करो एवरेज ए एवं तापरे इठारे ब्रैकेट आरंभ करो एवं इठारे ता पर रो रे बी रो मार्क को सिलेक्ट करो बी रो आरंभ करी इठारे मैथ मार्क पजन सिलेक्ट करो चारटे सेल को तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं एंटर बटन को प्रेस करो या द्वारा
इठारे चारोटे सेल रो एवरेज आसी जिवो जो भले तुम भिडर देखि पारुछो एबे इठारे या को सिलेक्ट करो एवं इठारे ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी तल को टाण यह द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे तुम्हें एवरेज पाई पाइबो। एही भावे तुम्हें एवरेज ए फॉर्मूला रो व्यवहार करि पारिबो। वर्तमान काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय शिखिबा। तुम्हें कही पारिबो आमे काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार काहेकि करू। जेउ टेबल को तुम्हें सिलेक्ट करिछ सेथिरे केतोटी सेल रे वैल्यू रहिछि ताहा काउंट करिबा पई काउंट फॉर्मूला को व्यवहार करा जाए अर्थात काउंट फॉर्मूला तुमको सहाय्य करिथाय। एहा केवल जेउ सेल गुड़ी करे वैल्यू रहिछि ताहा को काउंट करिथाय। तुम्हें कही पारिबो काउंट ब्लैंक फॉर्मूला रो व्यवहार काहेकि करा जाए। काउंट ब्लैंक सहाय्य रे तुम्हें सिलेक्ट करिथिबा डाटा किंबा टेबल रे केतोटी ब्लैंक सेल अछि ताहा देखि पारिबो। तुम्हें जानिछो कि आमे काउंट ए फॉर्मूला रो व्यवहार काहेकि करू। तुम्हें जेउ टेबल किंबा डाटा को सिलेक्ट करिछो सेथिरे केतोटी सेल रे वैल्यू अछि काउंट ए सहाय्य रे तुम्हें जानि पारिबो। काउंट ए उभय नंबर एवं टेक्स्ट को काउंट करी थाए। आसो एही वीडियो देखिबा एवं जेते बेले आमे एही तीनोटी फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा कौन होई थाए ता सिखिबा। वर्तमान काउंट ए फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एठारे तुम्हें टाइप कर काउंट ए। काउंट ए द्वारा तुम्हें उभय टेक्स्ट एवं नंबर लिखाई थिबा सेल गुड़ी को काउंट करी परिबो अर्थात गणी परिबो। एबे एठारे फॉर्मूला पई प्रथमे तुम्हें समान चिन्ह दियो अर्थात इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एठारे टाइप कर काउंट ए COUNT तापरे ए टाइप कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एवं एठारे तुम्हें जो भली वैल्यू 1 वैल्यू 2 लिखा जाइछि से भली एठारे सिलेक्ट कर। एबे एठारे नंबर एवं ता तले लिखाई थिवा वैल्यू गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलन दियो एवं सही परी तुम्हें आउ किछि डाटा को सिलेक्ट करि परिबो। एठारे वर्तमान राउंड एवं ता तले लिखाई थिवा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। यहाँ परे गोटे थर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं एंटर बटन को दबाओ। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो इठार वैल्यू आसी जाइछि 10 अर्थात उभय टेक्स्ट एवं नंबर को मिसेई 10टी सेल रे वैल्यू रहिछि। एबे पुनर्बार परवर्ती सेल रे तुम्हें आउथरे फॉर्मूला पई तुम्हें इठारे टाइप करो इक्वल टू चिन्ह दियो एवं टाइप करो काउंट ए तापर शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस कर ब्रैकेट आरंभ कर। एबे इठारे तुम्हें ए कॉलम रु तुम्हें ई कॉलम पर्यंत इठारे सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे सिलेक्ट करा जाइछि तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। इठारे 30 आसछि कारण तुम्हें देखि परिबो इठि 30टी सेल रे उभय टेक्स्ट एवं नंबर रहिछि तेणु एहार वैल्यू 30 आसिला। जदि तुम्हें इठारे ब्लैंक सेल को काउंट करिबो एथिपई तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो एवं काउंट ए टाइप करो तापरे ब्रैकेट आरंभ कर। एबे इठारे ब्लैंक सेल को तुम्हें सिलेक्ट कर जेउथिरे कोनोसी वैल्यू नाही एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठारे तुम्हें देखि परिबो एहार वैल्यू 0 आसिला कारण तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रे कोनोसी भी टेक्स्ट किंबा नंबर नाही। एही परि भाबरे तुम्हें काउंट ए फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। जदि वर्तमान तुम पाखरे किछि समय अछि तेबे तुम्हें जाओ एवं तुम्हें पूर्वरु सिखिथिबा फॉर्मूला गुड़ी करो अभ्यास करो। जेहेतु आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा
तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को सेव करो, तापरे तुम्हें तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो। आसो एबे देखिबा आजिरो क्लास रे तुम्हें कौन सिखिलो। आजिरो क्लास रे तुम्हें आउ किसी फॉर्मूला विषय रे सिखिलो, जेमिति कि ऑड, इज ऑड, इवन, इज इवन, फैक्ट, मोड, पाई, पावर, राउंड, स्क्वायर रूट, काउंट ए, एवरेज एवं एवरेज ए फॉर्मूला। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती